C program, read this example again. Display table of all numbers for a given range. What do you mean by given range? Suppose that we are entering range value as minimum range as A and maximum range as B. Suppose that agar A ke case mein enter kiya something value as 2 and B ke case mein enter kiya as a value of 8. Then 2 se lekar 8 tak ke beech mein jitne bhi numbers hain between 2 and 8, is range mein all numbers ka table display karana. 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. 2 ke cases pe table kya display hoga? 2, 4, same as 6, 8 up to 20. Same as 3, 6, 9, 12 up to 30. Same as 4, 8, 12 and so on. Finally 40. Same as 5, 10, 15 up to 50, 6, 12, 18 up to 60, 7, 14, 21 up to 70, 8, 16, 24 up to 80 and so on. Finally, agar range value enter kiya, value of A is entered as 2, value of B is entered as 8, then iske according corresponding expected output kiya given that one. In this case, again aap observe kar sakte ho, currently data display ho raha in the form of row and column formats. Aur jab bhi data row or columns ke form mein display karani nahi hoti, always use karte hain is case mein nested loops, outer loop as well as inner loops. Inner loops ke andar logics provide karenge for calculating table for a means inner loop kiske respect manage karenge, always with respect to number of columns. Outer loop kiske liye manage karoge, always with respect to number of row. Outer loop, outer loop depends upon number of total displayed rows. Current case mein total row kitne required hai, row fixed hai always 1 2 3 4 5 up to 10. Number of rows kitne 10 rows. Isliye is case mein outer loop ke number of iterations fixed honge always. Outer loop kitni baar manage karna, always 10 times, always fixed 10 times. Means simply start karenge 1 se lekar 10 tak. Isko manage kaise karenge? From 1 to 10. Next one, inner loop. Inner loop ke regarding baat karein, inner loop ka execution kitni baar hoga? Depends upon total number of columns. Columns kitne display ho rahe hain isme? Depends value, initial value of A and initial value of B. Means from A to B, not a fixed. Means for a given range. This range ke respect mein two loops manage karne ki need hogi. Then display kya karega? Multiplication of I and J. Let's see this program. Void main. How many variables are required to solve above problems? Means minimum variables ke required hongi A and B for manage the range. Range ko manage karne ke liye required variables kya hai? A and B. इनका वैल्यू कीबोर्ड से रीड कराएं. इसके अलावा आउटर लूप को मैनेज करने के लिए यूज करेंगे I, इनर लूप मैनेज करने के लिए यूज करेंगे J. देन नेक्स्ट वन, रीडिंग इनपुट्स यूजिंग कीबोर्ड विद द हेल्प ऑफ स्कैनफ फंक्शंस बिफोर द डिस्प्लेइंग मैसेज एंटर रेंज. एंटर रेंज, रेंज मींस A कॉमा B. Displaying entering value of A and B, scanf %d %d m % of A m % of B, like that. Next required things, reading inputs means managing outer loop. Means A or B ka value available, aapke liye loop manage karna possible hai. First of all, outer loop. Outer loop kitni baar manage karenge? Outer loop ke number of iterations fixed hai always 1 to 10. Therefore, we are initializing I value as 1 and J value and condition is less than equals to 10 I plus plus. Is case mein, jab outer loop execute hoga, outer loop ka execution kahan se start ho raha? 1 se. Kab tak execute ho? Up to 10. Means 10 rows display honge is case mein. Previous session mein discuss kiya tha, in previous sessions,
अगर आउटर लूप एन टाइम एग्जीक्यूट हुआ तो इनर लूप को चांसेस कितनी बार प्रोवाइड होगा, एन टाइम्स। मीन्स आउटर लूप के सिंगल इटरेशन के रिस्पेक्ट में इनर लूप कितनी बार एग्जीक्यूट हो, कम्प्लीटली, लाइक दैट। नेक्स्ट वन, अब मैनेज क्या करना है, इनर लूप, इनर लूप ऑलवेज मैनेज करने में रिस्पेक्ट टू नंबर ऑफ कॉलम्स, एंड नंबर ऑफ कॉलम्स डिपेंड्स अपॉन रेंज ऑफ ए एंड बी और वैल्यू ऑफ ए एंड बी। व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ए एंड वैल्यू ऑफ बी, डिपेंड्स अपॉन रन टाइम वैल्यू। सिंपली अगर बात करें, अगर ए का वैल्यू एंटर किया समथिंग 10, वैल्यू ऑफ ए इज एंटर्ड एज 10, वैल्यू ऑफ बी इज एंटर्ड एज 15। अगर ए का वैल्यू 10 है देन बी का वैल्यू क्या सपोज दैट एज 15, 10 एंड 15, लाइक दैट। इस केस में टेबल्स किसका डिस्प्ले कराना, 10 का टेबल, 11, 12, 13, 14 एंड 15। टेबल कब तक डिस्प्ले का, अप टू 15। नेक्स्ट वन, 10 के केस में बात करें, फर्स्ट टाइम 10 में मल्टीप्लिकेशन किस हो रहा है 1 से, 11 में भी मल्टीप्लिकेशन किस होगा 1 से, 12 के केस में मल्टीप्लिकेशन किस हो रहा है 1 से, 13 के केस में भी ऑल्सो 1, 14 के केस में क्या 1, अप सेम एज 15 के केस में मल्टीप्लिकेशन कितने से हो रहा है 1 से। नेक्स्ट टाइम इसे डिस्प्ले कर 10 11 लाइक दैट। नेक्स्ट टाइम 10 में कितने से मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई बाई 2, 11 मल्टीप्लाई बाई 2, 12 मल्टीप्लाई बाई 2 एंड सो ऑन सेम एज। नेक्स्ट टाइम 10 मल्टीप्लाई बाई 3, 11 मल्टीप्लाई बाई 3, 12 मल्टीप्लाई बाई 3 एंड सो ऑन। फाइनली 10 मल्टीप्लाई बाई 10, 11 मल्टीप्लाई बाई 10 सेम एज 12 मल्टीप्लाई बाई 10 एवरी टाइम। मीन्स फर्स्ट टाइम इनर लूप में से 10, 11, 12, 13, 14, 15 इसको मैनेज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, इनर लूप। और इनर लूप मीन्स इट इज मैनेज्ड बाय जे। फर्स्ट टाइम जब आउटर इनर लूप एग्जीक्यूट हो तो आई वैल्यू क्या होगा इस केस में 1, नेक्स्ट टाइम आई वैल्यू इज 2, नेक्स्ट टाइम आई वैल्यू इज 3 एंड फाइनली अप टू 10। फर्स्ट टाइम आई का वैल्यू एवरी टाइम मल्टीप्लाई किससे हुआ जे से, सेम है नेक्स्ट टाइम आई वैल्यू मल्टीप्लाई किससे हो रहा है एवरी टाइम जे से, लाइक दैट। फाइनली इस केस में मैनेज क्या करना है, इनर लूप जे, जे इक्वल्स टू ए, सपोज दैट ए वैल्यू इज 10, देन एग्जीक्यूशन कब तक कराना है, अप टू वैल्यू ऑफ बी, देन जे प्लस प्लस। मीन्स जे लूप इंटरनली, जब जे लूप वन टाइम एग्जीक्यूट हो, वन टाइम इसे रिप्रेजेंट किया सिंगल रो, फर्स्ट टाइम कंप्लीटली एग्जीक्यूट हो डिस्प्ले किया जाए कंप्लीट रो, और कंप्लीट रो के केस में डिस्प्ले क्या कराना, प्रिंट एफ परसेंट डी और समथिंग परसेंट 3D, ओनली फॉर्मेट को मैनेज करने के लिए यूज क्या करें इस केस में 3D, देन स्पेस, देन डिस्प्ले क्या कराना है एवरी टाइम, फर्स्ट टाइम आई वैल्यू क्या होगा 1, जे का वैल्यू क्या होगा फर्स्ट टाइम आई मल्टीप्लाई बाई जे। ये लूप फर्स्ट टाइम एग्जीक्यूट होगा, फर्स्ट टाइम आई वैल्यू क्या है एवरी टाइम 1, और जे वैल्यू क्या होगा फर्स्ट टाइम इनिशियलाइजेशन किस हो रहा है ए से समथिंग 10, नेक्स्ट टाइम आई वैल्यू अगेन क्या रहेगा 1, जे लूप कब तक एग्जीक्यूट होना है अप टू बी, बी का वैल्यू अगर 15 एंटर किया है कब तक चलेगा अप टू 15, मीन्स 1 मल्टीप्लाई बाई 10, 1 मल्टीप्लाई बाई 11, 1 मल्टीप्लाई बाई 12, 1 मल्टीप्लाई बाई 13, 14 एंड 15। जैसे जे वैल्यू 16 होगा देन कंडीशन फॉल्स हो जाए, इसलिए डिस्प्ले क्या होगा कंप्लीट लूप और कंप्लीट फर्स्ट रो। उसके बाद कंट्रोल कांस्टेंट होगा आउटर लूप में, आउटर लूप में आई प्लस प्लस होगा तो आई वैल्यू क्या हो जाएगा 2, फिर से इनर लूप एग्जीक्यूट, इनर लूप के अकॉर्डिंग जे का इनिशियलाइजेशन अगेन किससे हुआ ए से, मीन्स 10 से। नेक्स्ट टाइम अगेन जे के ऑल वैल्यूज मल्टीप्लाई किससे होंगे 2 से, इसलिए सेकेंड टाइम क्या डिस्प्ले हुआ 20, 22, 24, 26, 28 और 30। अगेन जे वैल्यू जैसे 16 हो कंडीशन बिकम फॉल्स। ये सेकेंड रो डिस्प्ले होने के बाद एवरी टाइम आपको लाइन चेंज करना है, इसलिए यूज क्या करेंगे प्रिंट, सिंपली आउटसाइड इनर लूप प्रिंट एफ स्लैश एन टू चेंज द लाइन, दिस इज द कंप्लीट प्रोग्राम। नेक्स्ट टाइम अगेन जे वैल्यू 16 होने के जस्ट बाद में फर्स्ट रो भी डिस्प्ले हो चुका है, सेकंड रो भी डिस्प्ले हो चुका है, अगेन फिर से कंट्रोल कांस्टेंट होगा आई प्लस प्लस, आई वैल्यू क्या हो जाएगा 3, 3 के केस में जब थर्ड टाइम लूप इटरेट होगा तो एवरी टाइम जे वैल्यूज में मल्टीप्लिकेशन किससे होगा 3 से, बिकॉज आई वैल्यू क्या 3, 3 मल्टीप्लाई बाई 10, 11, 12, 13, 14, 15।
then again condition false. Means up to, means finally कब तक चलेगा? Up to I becomes 10. जैसे I का value 10 होगा, multiply किस तरह 10, 10, 10, 10, 10, 10. Next time J loop completes, condition false होने के बाद control कहाँ send होगा? I plus plus. I की value भी क्या हो जाएगी? Finally 11. 11 less than equals to 10, condition becomes false. False है, finally out required output display होने के बाद simply execution finish हो जाएगा. इसेस गिवन प्रोग्राम के थ्रू किसी भी रेंज के लिए टेबल प्रिंट कराना पॉसिबल इन गिवन रिक्वायर्ड फॉर्मेट्स.